तो फिर से मेरे पास आ गया है Realme Buds 2। तो चलिए अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहले Amazon का ये बिल मिलता है, उसके बाद Realme Buds 2 का बॉक्स। हाय हाय इतना सुकून। इसे ओपन करते हैं। फाइनली बहुत मेहनत के बाद ये ओपन हुआ। 2 hours later. सबसे पहले Realme Buds मिलता है, उसके बाद कुछ ईयर टिप्स, फिर ये निकलते हैं ईयरबड्स। मजा आया। उसके बाद यूजर मैनुअल जो कि कोई काम का नहीं। ईयरबड्स को पेपर से निकालते हैं। बिल्ड क्वालिटी और साउंड क्वालिटी दोनों ही अच्छा लगा मुझे, और अच्छा लगेगा मुझे जब आप सब्सक्राइब का ऑप्शन में क्लिक करेंगे।